नमस्कार दोस्तों, वंस अगेन स्वागत है आपका हिमाचल लर्नर्स हब में। तो आज 5 पोस्ट कोड थे, उनकी वैल्यूएशन थी। साथ में जो क्लर्क 887 था उसकी टाइपिंग टेस्ट भी था। तो टाइपिंग टेस्ट आ गया है क्लर्क का। इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगी कि टाइपिंग टेस्ट का पैटर्न कैसा रहा, क्या पैटर्न अब पहले से टफ़ हो गया है या फिर पैटर्न इजी था, एंड बाकी सब भी। तो बने रहें वीडियो में। ये है वो टाइपिंग टेस्ट। तो अगर इस टाइपिंग टेस्ट की बात करें तो इजी टू मॉडरेट था। मतलब पहले आपको इतनी टफ़ टर्म्स देखने को नहीं मिलती थी, बट अब बीच में थोड़ी सी टफ़ टर्म थी, ज़्यादा नहीं बोल सकते हम। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं 302 था, 12 0, 120 है, बी है। तो बेसिकली बच्चों को कन्फ्यूज़न इसी में होता है जब नंबर्स बीच में इंक्लूड हो जाते हैं ज़्यादा, तो थोड़ा सा हाथ जो है, जो कीज़ पे सेट बैठा होता है, वो थोड़ा सा हाथ साइड में करना पड़ता है या फिर आगे आपको करना पड़ता है, क्योंकि इसकी इतनी प्रैक्टिस नहीं होती है हमारी। तो ये बेसिकली था, बाकी इतना टफ भी नहीं था। आप इज़िली 1500 स्ट्रोक्स जो थे वो मार सकते थे। अगर आपको ये वाला टाइपिंग टेस्ट अगर आपका डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपका अगर जे 817 का टाइपिंग टेस्ट है अपकमिंग, तो इससे आप प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि ये जो टाइपिंग टेस्ट है ऐसा ही हमें इन फ्यूचर ऐसा ही टाइपिंग टेस्ट हमें देखने को मिलेगा, लगभग ऐसा ही। तो अगर आपका टाइपिंग टेस्ट है तो अच्छा होगा आप इन्हीं पेजेस से टाइपिंग तैयारी करें, ताकि आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस है वो भी बूस्ट अप हो और साथ में आपकी स्पीड भी इंक्रीज़ हो।